Welcome to all of you. This is my fifth video related to class 11th entrepreneurship subject, chapter number one, that is entrepreneurship concepts and meaning. So student, in the previous video, we have learned about the various functions of an entrepreneur, that is entrepreneurial function, production, promotional function, and the next is managerial function. We have learned lot of related to these type of entrepreneurial function. Now student, we are moving the last functions of an entrepreneur, that is commercial function. Now we are reading about the commercial functions of an entrepreneur. There are basically five type of commercial function that an entrepreneur can do in his business, that is production, marketing, personnel, accounting, and finance. These are five commercial functions that an entrepreneur do. So basically, we are reading here the commercial functions. First one function is production. So basically production means conversion of raw material into finished goods and make final products which are available for further sale, which are available for consumption for customer. So basically all the work related to production is the responsibility of an entrepreneur. So it is a key function of an entrepreneur. The activities of production are independent of the size or the undertaking. That means yadi ek organization, if it is a small organization, then activities will be different, and if it is a large organization, then their activities are also different. So basically it depend on the organization. In a small concern, one person may be undertaking this function, whereas in large organization, these activities may be undertaken by various individual or separate team. Is it clear? It is the creation of goods and services. It consists of manufacturing of ancillary and advisory activities. Is it clear? यदि एक small organization है तो एक person है वो सारे work कर लेगा, production भी कर लेगा, marketing भी कर देगा, sale भी कर देगा, उनकी उनसे related finance work भी कर देगा. But जैसे जैसे organization size large होता जाएगा तो जो work है वो भी divide होता जाएगा, various person appoint कर दिए जाएंगे उन different different work के लिए. और large organization में production से related प्रोडक्शन डिपार्टमेंट क्रिएट कर दिया जाएगा. सब जो जैसा वर्क असाइंड है उसके अकॉर्डिंग वर्क कंप्लीट करेंगे, लेकिन जो अल्टीमेटली जो वर्क को हैंडओवर करने की जो प्रोडक्शन से रिलेटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो एक एंटरप्रेन्योर की होती है. विदाउट एन एंटरप्रेन्योर गाइडेंस इट कैन बी पॉसिबल दैट द ऑर्गेनाइजेशन डू प्रोडक्शन. इज इट क्लियर? द नेक्स्ट वन इज फाइनेंस. First commercial function is production. The second function is finance. It is related to basically arrangement of funds. So it is a main responsibility of an entrepreneur that how much fund is required in our organization, how can we arrange these funds, how can we take loan, how much amount of we take loan, how much we can arrange from own fund or from borrowed fund. So ultimately it is a responsibility of an entrepreneur. It is clear? It remains a focus of all business activities. The need for money is continuous. It starts with setting up of an enterprise and remain at all times. That means maine aapko pehle bhi bataya tha, finance is the blood of an organization. Without money it can't be possible of doing business. So hum yadi mind mein planning bhi kar rahe hain us business ki, तो वहां से भी फाइनेंस रिक्वायरमेंट स्टार्ट हो जाती है. एंड जो फाइनेंस है इट्स अ कंटिन्यूअस रिक्वायरमेंट, ऐसा नहीं कि इट्स अ वन टाइम रिक्वायरमेंट. जैसे भी हम यदि प्रोडक्शन करना है तब भी फाइनेंस चाहिए, मार्केटिंग करनी है तब भी फाइनेंस चाहिए, यदि हम बिजनेस को एक्सपैंड करना चाहते हैं तो भी हमें रिक्वायरमेंट ऑफ फाइनेंस है, डेवलपमेंट करना है तो भी हमें फाइनेंस की रिक्वायरमेंट है. तो द डेवलपमेंट एंड एक्सपेंशन ऑफ एंटरप्राइज रेदर नीड्स मोर
commitments or more funds. It is the duty of the entrepreneur to look and analysis into the various sources of finance and appropriately arrange for them as and when required. Is it clear? So what is the finance function? It is a duty of an entrepreneur to look in and analyze into the various sources of finance and appropriately arrange for them as and when required. Is it clear? Next. Now, student, we are moving our third function of third commercial function, that is marketing. गुड्स बनाना पॉसिबल है, लेकिन यदि उनकी गुड्स की मार्केटिंग नहीं करेंगे, दैट मीन्स उनके लिए प्रमोशन नहीं करेंगे, तो ये बिल्कुल डिफिकल्ट हो जाएगा कि एक गुड्स को कस्टमर को अवेयर कराना कि दैट पर्टिकुलर टाइप्स ऑफ गुड्स आर अवेलेबल इन मार्केट. And if customer are not aware of your goods, then it can't be possible to sell these product to customers. So promotion is also a main activity of an entrepreneur. Is it clear? It is primarily concerned with the movement of goods and services from producers to the ultimate consumer. It is direct towards the satisfaction of consumer wants. It is clear. Marketing plays an important role in promoting the well-being of the business enterprise. So the role of entrepreneur is strategically place his company in advantageous position to secure the top position in the market. Is it clear? जो भी decision लेना है, promotion method बढ़ाने हैं, advertisement करना है, उसके अलावा personal selling increase करना है, advertisement increase करना है, sales promotion activities को increase करना है, तो all its responsibility of an entrepreneur. Next one is personnel. It is related to human being. I already told you that in small organization there are number of person required, limited number of person required, but in case of large organization there are multiple number of people required for various department in our organization. It may be sales department, it may be human resource department, it may be marketing, or it may be various other departments. So it is the ultimately responsibility of an entrepreneur that how much personnel are required, on what position they are required, how they are appointed, their salary or their remuneration, their promotion, all are depend on an entrepreneur. Is it clear? This function is concerned with the employment, development and compensation for the personnel. The provision of working condition, their welfare measures to maintain good workforce in the organization is ultimately responsibility of an entrepreneur. Is it clear? Now the next function we are moving is accounting. Accounting is basically related to the recording of transaction that are doing in our business organization. It is a way of systematic recording of all transactions that we have done in our organization. Because यदि हम example ले, यदि घर में बात करें, यदि हमने मम्मी ने 100 rupees दिए हैं कि ये लेके आना, तो हम easily बता देंगे, लेकिन हमने 10,000 rupees 20,000 rupees की shopping की है, तो ये difficult हो जाएगा हमको remember करना कि हमने किस कितने रुपए किस पे spend किए, कितने रुपए किस पे spend ये, तो ये डिफिकल्ट हो जाएगा. तो इस केस में हम क्या करते हैं, उनको एक डायरी या नोटबुक में नोट कर लेते हैं. तो उसी तरीके से बिजनेस में न्यूमेरियस ट्रांजेक्शन होते हैं, बहुत सारे ट्रांजेक्शन होते हैं. तो जो हम सेल कितनी है, प्रोडक्शन कितना है, कोई धोखा तो नहीं हो रहा, मैल प्रैक्टिस तो नहीं हो रही, तो इन सबको से बचने के लिए हमें जो भी अकाउंट जो भी हमारे ट्रांजेक्शन हो रहे हैं बिजनेस के, उनको सिस्टमेटिक रिकॉर्ड करना जरूरी है. So it is also a responsibility of an entrepreneur. It is the main function of an entrepreneur to record systematic all accounting transactions. What is accounting? It is defined as a systematic recording of entrepreneurial transaction of an enterprise and the financial position of the enterprise. The entrepreneur should look into the record keeping of it the entries of all transaction which take place in the organization
so that he she is aware of his or her personal position, financial position. Is it clear? यदि हम systematic record नहीं करेंगे तो हमें ये भी नहीं पता पड़ेगा कि हमारे पास actual fund कितने हैं और हमें यदि particular work कर रहे हैं तो कितने fund की requirement है. तो ये सब चीजों को हमें बचने के लिए, जो भी हमारे business without any hazards कंप्लीट हो पाए, तो उसके लिए हमें सिस्टमैटिक रिकॉर्ड ऑफ अकाउंटिंग करना नेसेसरी है. इज इट क्लियर? नाउ स्टूडेंट, वी आर मूविंग द लास्ट कमर्शियल फंक्शन ऑफ एन एंटरप्रेन्योर, दैट इज लास्ट कमर्शियल फंक्शन इज फाइनेंस. We all have already read it here. Finance, we have already read it in second number. So all function are complete. First one is production. Second one is finance. Third one is marketing. Fourth one is personnel. And the last one is accounting. So these are the five commercial functions of an entrepreneur. Let's repeat. There are four type of functions that can an entrepreneur can do. First one is entrepreneurial function, in which we cover innovation, risk taking, and organization building. Second one is promotional function, in which we cover three functions. First one is investigation of an idea. Second one is detailed investigation, and the third one is assembling the requirement, and the fourth and the last is financing the proposition. These are the four promotional function. Now we are moving the next function, that is managerial function, and it cover total eight sub functions, that is POS, DL, and CC. Planning, organizing, staffing, directing, leadership, motivation, coordination, and the controlling. And the last one is commercial function, and it covers five sub functions, that is production, marketing, personnel, accounting, and finance. Is it clear? Now, student, we are moving the next topic, that is need for entrepreneurship. Why entrepreneurship is required in any country? Let us take with an example. If suppose कीजिए government है, सब लोगों के लिए government job पाना possible है? नहीं. सब लोगों के लिए गवर्नमेंट जॉब पाना पॉसिबल नहीं है. यदि गवर्नमेंट के अंडर में वर्क करना पॉसिबल नहीं है और उस केस में भी और कंट्री की पॉपुलेशन लार्ज है, तो किस तरीके से वो कंट्री की पॉपुलेशन अर्न करेगी, किस तरीके से सरवाइव करेगी? तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? डेफिनेटली वी डू सम बिजनेस एंड वी गेट एन अमाउंट, वी अर्न मनी फॉर अवर सर्वाइवल. तो बेसिकली इट्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एन एंटरप्रेन्योर that he provide maximum number of opportunities, maximum number of employment, maximum number of products, services to consumer, that they can survive easily without any hazards, without any problem. Is it clear? So it's a response, it's a requirement of a country. It's a requirement for development of a country. Is it clear? What is the need of for entrepreneurship? The main need for entrepreneurship state in any country is the economic development. Simple and short, if anyone wants the development of its country, then economic development, then in that case entrepreneurship is necessary for that country. Is it clear? In capitalist and developed countries, private entrepreneurs play an important role in economic development. Student, a short question arises from these para. In capitalist country and developed countries, the private entrepreneurs play an important role, and in socialist countries, the state government is the entrepreneur. Socialist country mein kaun si government hai? State government. And in underdeveloped countries, private entrepreneurship is not encouraged because of the degree of risk involved. Is it clear?
तो यहाँ बेसिकली जो हम देखेंगे यहाँ पे कि कैपिटलिस्ट कंट्री में प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स प्ले करते हैं इम्पोर्टेंट रोल, और यदि हम सोशलिस्ट कंट्री की बात करें तो स्टेट गवर्नमेंट करती है, एंड यदि हम बात करें अंडर डेवलप्ड कंट्रीज में तो एंटरप्रेन्योरशिप को इतना प्रमोट नहीं किया जाता है बिकॉज रिस्क इन्वॉल्व होते हैं। रिस्क किस चीज की, जो हमने अमाउंट इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हो सकता है वो उसके लिए हमको रिटर्न मिले ना मिले, तो इस केस में हमारे लिए डिफिकल्ट हो जाता है जो एंटरप्रेन्योरशिप स्टार्ट करना। और हम बात करें हमारी कंट्री के लिए तो, बट इन ए डेवलपिंग कंट्री लाइक इंडिया विच फॉलो ए मिक्स्ड इकोनॉमी द रोल ऑफ बोथ द गवर्नमेंट एंड द प्राइवेट एंटरप्रेन्योरशिप इज इक्वली इम्पोर्टेंट। दैट मीन्स गवर्नमेंट ऑल्सो प्रोवाइड जॉब अपॉर्चुनिटीज एंड गवर्नमेंट ऑल्सो डू इकोनॉमिक डेवलपमेंट, बट अलॉन्ग विद गवर्नमेंट प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स ऑल्सो प्ले इम्पोर्टेंट रोल फॉर प्रोवाइडिंग जॉब अपॉर्चुनिटीज टू प्रोवाइड और प्रोवाइड इकोनॉमिक डेवलपमेंट इन एनी कंट्री और नेशन। इज इट क्लियर? सो व्हाट वी हैव रीड इट हियर, फर्स्ट वन इज एंटरप्रेन्योरशिप इज नेसेसरी रिक्वायरमेंट रिक्वायर्ड फॉर डेवलपमेंट ऑफ एन इकोनॉमी एंड इन प्राइवेट इन कैपिटलिस्ट कंट्री और इन कैपिटलिस्ट कंट्री और डेवलप्ड कंट्रीज प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स प्ले इम्पोर्टेंट रोल, एंड इन स्टेट गवर्नमेंट एंड इन डेवलपिंग कंट्रीज स्टेट गवर्नमेंट प्ले इम्पोर्टेंट रोल, एंड इन अंडर डेवलप्ड कंट्रीज प्राइवेट एंटरप्रेन्योरशिप इज नॉट एनकरेज्ड बिकॉज ऑफ द डिग्री ऑफ रिस्क इन्वॉल्व। बट इन ए डेवलपिंग कंट्री वी फॉलो द मिक्स्ड इकोनॉमी, दैट मीन्स फॉर द इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ अवर कंट्री वी टेक हेल्प फ्रॉम प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स एज वेल एज गवर्नमेंट। इज इट क्लियर? दीज आर सम की पॉइंट्स हेयर, फ्यू पॉइंट्स आर गिवन रिलेटेड टू द नीड ऑफ एन एंटरप्रेन्योरशिप। इज इट क्लियर? देर आर फ्यू की पॉइंट्स आर गिवन हेयर विच आर नेसेसरी विच इंडिकेट द नीड फॉर एंटरप्रेन्योरशिप। What are the need of an entrepreneurship? First one, lifeline of a nation. Simply we can say that it is a lifeline of a nation. That means if any country can't promote entrepreneurship, then in that case only the government, only with the help of government resources, the economic development is can't possible in developing countries or underdeveloped countries. So if we want more job opportunities, more product, more technology, more services, then we also emphasize on private as well as government entrepreneurship. Is it clear? No country can progress without the development of entrepreneurship. Every country is trying to promote its trade so that it is able to share the benefit of development. Therefore, entrepreneurship is a yardstick to measure the level of development of a country. यदि ज़्यादा entrepreneurship को promote कर रही है कोई country, that means वो country भी develop हो रही है. तो दैट इज डेवलपमेंट को इंडिकेट कर रही है। और यदि सपोज कीजिए कोई कंट्री में एंटरप्रेन्योरशिप है वो कम है, तो दैट मीन्स उस कंट्री की सिचुएशन भी क्या है, अंडर डेवलप्ड। इज इट क्लियर? तो फर्स्ट वन है इट इज अ लाइफ लाइन ऑफ ए नेशन। दैट सेकेंड वन इज प्रोवाइड इनोवेशन। वट इज इनोवेशन? दैट मीन्स समथिंग न्यू। तो ये कैसे पॉसिबल होगा, न्यू प्रोडक्ट मार्केट में कैसे आएंगे, न्यू टेक्नोलॉजी कैसे आएंगे, यदि डिफरेंट डिफरेंट एंटरप्रेन्योर्स वर्क कर रहे होंगे वो न्यू प्रोडक्ट्स लेके आएंगे, न्यू चेंजेस लेके आएंगे, इनोवेशन लेके आएंगे, तभी तो पॉसिबल है, तभी तो न्यू प्रोडक्ट हमको अवेलेबल होते हैं। किस तरीके से अवेलेबल होता है? एंटरप्रेन्योर बहुत सारे एंटरप्रेन्योर्स है जो डिफरेंट डिफरेंट रिसर्च एंड डेवलपमेंट में वर्क करते हैं, एंड देन आफ्टर दे विल ब्रिंग विद न्यू प्रोडक्ट। जस्ट लाइक आई एम टेकिंग एग्जाम्पल ऑफ ब्लैक एंड व्हाइट टीवी, देन आफ्टर इट विल कन्वर्टेड इन टू कलर टीवी, एंड देन आफ्टर LCD एंड LED। तो दिस इज इनोवेशन। इज इट क्लियर? तो इनोवेशन है तभी होगा जब हम एक कंट्री एंटरप्रेन्योरशिप को क्या करती है, प्रमोट करती है। इट इज सेकेंड पॉइंट, सेकेंड की पॉइंट, एंटरप्रेन्योरशिप प्रोवाइड न्यू आइडियाज, इमेजिनेशन एंड विजन ऑफ द एंटरप्राइज।
An entrepreneur is an innovator as he tries to find new technology, product and market. इट इज क्लियर स्टूडेंट. जो बेसिकली बिजनेसमैन और एंटरप्रेन्योर में डिफरेंस है वो जो मेन रीजन है डिफरेंस का वो यही है कि एक बिजनेसमैन एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट और सर्विसेज को ही बेसिकली प्रमोट करता है, लेकिन एक इनोवेटर होता है कि जो एंटरप्रेन्योर होता है वो न्यू टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट लेके आता है मार्केट में, चेंजेस लेके आता है, मार्केट एक्सपैंड करता है. ही इंक्रीजेस द प्रोडक्ट ऑफ वेरियस रिसोर्सेज, प्रोडक्टिविटी ऑफ वेरियस रिसोर्सेज. द एंटरप्रेन्योर स्टैंड एट द सेंटर ऑफ फूड प्रोसेस ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट. ही कन्विंस बिजनेस आइडियाज एंड पुट्स देम इनटू इफेक्ट and effect to enhance the process of economic development. Is it clear? Change of growth, inclusive growth. That means यदि किसी कंट्री में entrepreneurship को ज्यादा प्रमोट कर रहे हैं तो that means उस कंट्री की जो ग्रोथ होगी वो क्या होगी, ज्यादा होगी, more growth, more development होगा. यदि किसी कंट्री में entrepreneurship को कम emphasize given देते हैं तो उस कंट्री में भी की ग्रोथ क्या होगी, लिमिटेड नंबर ऑफ ग्रोथ होगी. तो बेसिकली यदि ग्रोथ ज्यादा चाहिए, किसी भी कंट्री में ग्रोथ ज्यादा चाहिए, डेवलपमेंट इकोनॉमिक ग्रोथ ज्यादा चाहिए, तो उस केस में एंटरप्रेन्योरशिप नीड है, रिक्वायरमेंट है. इज इट क्लियर? An enterprise operates in a changing environment. The entrepreneur molds the enterprise in such a changing environment. The latter molds not only the enterprise but also environment itself to ensure the success of the enterprise. In order to meet the challenges and automation and the complexity of advanced technology, there is a need for development of the entrepreneurship. Is it clear? First need of entrepreneurship is lifeline of a nation. Second one is provide information. Third one is change of growth and inclusive growth. Fourth one is increase profit. Increase profit. That means इंक्रीज प्रॉफिट कब होगा, जब हम या तो हमारे प्रोडक्ट की सेल ज्यादा कर रहे हैं या फिर हमारे बिजनेस में न्यू प्रोडक्ट न्यू टेक्नोलॉजी लेके आते हैं. तो उस केसेस में हम क्या कर सकते हैं, हमारे प्रॉफिट को इंक्रीज कर सकते हैं. और ये तभी पॉसिबल होगा जब जो एंटरप्रेन्योरशिप है इसको पॉजिटिव ले और इसके लिए लॉट ऑफ एफर्ट करें. तो यहाँ पे प्रॉफिट कैन बी इंक्रीज बाय एन एनी एंटरप्राइज आइदर बाय इंक्रीजिंग द सेल रेवेन्यू और रिड्यूसिंग कॉस्ट. प्रॉफिट कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, या तो हमारी जो सेल होती है प्रोडक्ट की सेल होती है उसको मैक्सिमम सेल करते जाए और रिड्यूसिंग द कॉस्ट. सपोज कीजिए किसी प्रोडक्ट को बनाने के मुझे 10 रुपीज लगते थे पहले, मैं और टेक्नोलॉजी एडवांस और भी बहुत सारे मेथड लाके अब मैं उसको 9 रुपीज में बना रही हूँ, 8 रुपीज में. तो मैं उसकी कॉस्ट को क्या कर रही हूँ, रिड्यूस कर रही हूँ. और सेल प्राइस 15 रुपीज है, पहले भी 15 होता था, अब भी 15. तो डेफिनेटली पहले मैं ओनली 5 रुपीज प्रॉफिट अर्न करती थी, अब मैं 7 रुपीज प्रॉफिट अर्न कर रही हूँ. So to increase the sales revenue is beyond the control of the enterprise. That means आप सेल कितनी एक लिमिटेड नंबर तक ही कर सकते हो, उसके अलावा ज्यादा सेल नहीं कर सकते. यदि सपोज कीजिए आप पर्टिकुलर एरिया में सेल कर रहे हैं और वहां के आपने सारे कस्टमर्स को कवर कर लिया, या सपोज कीजिए आप एग्जाम्पल लीजिए 11 बिजनेस स्टडीज की बुक या एंटरप्रेन्योरशिप की बुक सेल करनी है, आपने सारे स्टूडेंट्स को कवर कर दिया, सबको बुक सेल कर दिए, तो पॉसिबल नहीं है कि आप उन स्टूडेंट को डबल बुक सेल करोगे. तो एक किसी भी प्रोडक्ट की सेल एक लिमिटेड एक्सटेंट तक ही रहती है. तो बेस उस आप क्या कर सकते हैं कि कॉस्ट को रिड्यूस करके या बहुत सारे करके आप प्रॉफिट को इंक्रीज कर सकते हैं. तो एंटरप्रेन्योरशिप बाय रिड्यूसिंग कॉस्ट इंक्रीज इट्स प्रॉफिट एंड प्रोवाइड अपॉर्चुनिटीज फॉर फ्यूचर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट. इज इट क्लियर? So entrepreneurship provide by reducing cost, increase its profit and provide opportunities for future growth and development. Next one is an employment opportunity. Next hai employment opportunity. That means employment provide karna. आप देखेंगे कि कोई यदि एक भी business start हो रहा है तो basically न्यू सोर्सेस ऑफ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज क्रिएट हो रहा है.
होती है। एक यदि रेस्टोरेंट है, यदि वो स्टार्ट हो रहा है तो उसके नीचे यदि 5 वर्कर, जो शेफ है, वेटर लग रहे हैं, मैनेजर है, तो डेफिनेटली उन सब लोगों को क्या मिला है, एम्प्लॉयमेंट मिला है। तो कोई भी बिजनेस यदि स्टार्ट होता है तो डेफिनेटली उस अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट ऑफ बिजनेस नंबर ऑफ पर्सन को हायर किया जाता है, वो एम्प्लॉयमेंट जो उनको प्रोवाइड किया जाता है। तो उस केस पे क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट मिलेगा नंबर, यदि एंटरप्रेन्योरशिप इंक्रीज करते हैं तो नंबर ऑफ एम्प्लॉयमेंट भी क्या होगा, इंक्रीज होगा। एंड यदि ये इंक्रीज हो रहा है तो जो पॉवर्टी है वो भी रिड्यूस होगी और इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी इंक्रीज होगा। दिस इज क्लियर। तो एंटरप्रेन्योरशिप एंड इट्स एक्टिविटीज प्रोवाइड द मैक्सिमम एम्प्लॉयमेंट पोटेंशियल। लार्ज नंबर ऑफ पर्सन्स आर एम्प्लॉयड इन एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटीज इन द कंट्री। द ग्रोथ इन दीज एक्टिविटीज ब्रिंग मोर एंड मोर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज। लास्ट वन इज सोशल बेनिफिट। दैट मीन्स यदि आप न्यू प्रोडक्ट लेके आ रहे हैं, न्यू सर्विसेज लेके आ रहे हैं, लो कॉस्ट में प्रोवाइड कर रहे हैं, एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर रहे हैं, तो जो सोसाइटी जिसमें आप रहते हैं तो फाइनली सोसाइटी को वो सब बेनिफिट प्रोवाइड हो रहे हैं। फाइनली जो एरिया है जिसमें आप रह रहे हैं उसमें वो सब बेनिफिट प्रोवाइड हो रहे हैं, और अल्टीमेटली यदि किसी कंट्री को, किसी सोसाइटी को बेनिफिट मिल रहे हैं तो अल्टीमेटली उस कंट्री का भी क्या हो रहा है, बेनिफिट हो रहा है। तो यहाँ पे बोला है कि इट इज नॉट ओनली बेनिफिशियल टू द बिजनेस एंटरप्राइज बट टू द सोसाइटी एट लार्ज। इट रेजेज द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बाई प्रोवाइडिंग गुड क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट एंड सर्विसेज एट द लोअर पॉसिबल कॉस्ट। And it also make the optimum use of scarce resources and promote peace and prosperity in the society. It also makes the optimum use, optimum means best possible use of scarce resources. That means जो limited resources available है उनका best use हम कैसे कर सकते हैं, ये भी हमको एक entrepreneurship हमको सिखाती है। Because we want to reduce the cost and make more profit in our organization, तो हम उसके लिए वो सारे एफर्ट करेंगे। हो सकता है हम टेक्नोलॉजी में चेंज लेके आए, हमारे प्रोडक्शन मेथड में चेंजेस लेके आए कि हमारी कॉस्ट क्या हो, मिनिमम हो। ओके, तो ये सारे हमारे एंटरप्रेन्योरशिप, जो नीड ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप है उसके हमने यहाँ पे पॉइंट्स देखे। उसमें सबसे फर्स्ट पॉइंट था लाइफ लाइन ऑफ ए नेशन, सेकेंड वन इज प्रोवाइड इनोवेशन, थर्ड वन इज चेंज ऑफ ग्रोथ एंड इंक्लूसिव ग्रोथ, थर्ड नेक्स्ट वन इज इंक्रीज प्रॉफिट, next is employment opportunities, and the last one is social benefit. These are the need of an entrepreneurship in any country. Is it clear? Now student, we are moving the next topic, that is myth of an entrepreneurship. That means various myths related to the entrepreneurship. स्टूडेंट ये आप सेल्फ रीड करेंगे। दैट मीन्स जो लोग मिथ, मतलब जो झूठ जुड़ा हुआ होता है, ऐसा होता नहीं है, तो ये मिथ है एंटरप्रेन्योरशिप से रिलेटेड, ये आपको सेल्फ रीड करना है। फर्स्ट वन है स्टार्टिंग ए बिजनेस इज इजी। मैं आपको सिर्फ यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन कर रही हूँ, स्टार्टिंग ए बिजनेस इज इजी जनरली ये मिथ है लोगों के मन में कि बिजनेस स्टार्ट करना इजी है। यदि पढ़ाई नहीं कर रहा है कोई बच्चा, कोई बात नहीं बिजनेस स्टार्ट कर लेगा। नो, ये डिपेंड करता है कि हम कैसा बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, किस तरीके से बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं। और बिजनेस स्टार्ट करना इजी टास्क नहीं है, उसको धीरे धीरे बहुत सारे एफर्ट्स से हमको स्टार्ट करना पड़ेगा। एंड उसको लिए उसको यदि हमको प्रॉफिट को सर्वाइव करना है तो हमें कंटिन्यू मेहनत करनी पड़ेगी, एफर्ट्स करना पड़ेगा। तो यहाँ पे बोला गया एक्चुअली इट इज नॉट मोस्ट पीपल हु बिगन द प्रोसेस ऑफ स्टार्टिंग ए कंपनी फेल टू गेट वन अप रनिंग। स्टार्ट तो कर देते हैं लेकिन उसको कंटिन्यू करना उनके लिए डिफिकल्ट हो जाता है। 7 इयर्स आफ्टर बिगनिंग द प्रोसेस ऑफ स्टार्टिंग ए बिजनेस ओनली 1/3 ऑफ एंटरप्रेन्योर्स हैव ए न्यू कंपनी विद पॉजिटिव कैश फ्लो ग्रेटर देन द सैलरी एंड एक्सपेंसेस ऑफ द ओनर मोर देन 3 कंसेक्यूटिव मंथ्स। But the smaller comparative entrepreneurship are compared to easy, comparatively easier to start. तो ये जो myth है कि starting a business start it completely wrong है, ऐसा नहीं है। Business को start करना, उसको maintain करना भी difficult है। Second one है it take a lot of money
टू फाइनेंस ए बिजनेस। ऐसा नहीं है जैसा हम स्टार्ट करना चाहेंगे, हम जिस लेवल का बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं करेंगे उसके ऊपर डिपेंड करता है कि हम किस लेवल पे बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं। हम बिल्कुल लिमिटेड फंड से भी बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। द टिपिकल स्टार्टअप ओनली रिक्वायर्ड अबाउट ₹150,000 टू गेट गोइंग। द सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स हु डोंट बिलीव द मिथ डिजाइन देयर बिजनेस टू वर्क विद लिटिल कैश, दे रेंट इंस्टेड ऑफ बाइंग। That means, वो स्टार्टिंग में परचेज नहीं करते हैं खुद का, वो रेंट पे लेना पसंद करते हैं, वो अपने फंड्स को इस तरीके से लिमिटेड यूज करते हैं। एंड देन टर्न फिक्स कॉस्ट इनटू वेरिएबल कॉस्ट। ये बहुत सारे तरीके से वो लिमिटेड फंड्स में बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट वन है स्टार्टअप कांट बी फाइनेंस्ड विद डेब्ट। दैट डेब्ट का मतलब है यहाँ पे लोन, दैट मीन्स आउटसाइड लोन। तो यहाँ पे बोला गया कि जो जनरल मिथ है वो ये बोली जाती है कि जो स्टार्ट करते हैं वो लोन से स्टार्ट नहीं कर सकते हैं, तो ऐसा नहीं है। आप विद द हेल्प ऑफ लोन, आप विद द हेल्प ऑफ शोइंग योर बिजनेस प्लान, आप क्या कर सकते हैं, लोन लेके भी बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। इज इट क्लियर? तो आप अपना सेल्फ फंड भी यूज करते हैं किसी बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए और बोरोड फंड भी यूज करते हैं। नेक्स्ट है बैंक डोंट लैंड मनी टू स्टार्टअप। ये बिल्कुल रॉन्ग है, बिल्कुल मिथ है कि लोन बैंक लोन प्रोवाइड नहीं करते हैं। बल्कि हम देखेंगे तो रियल लाइफ में वो बहुत सारे बिजनेसेस है जिनको गवर्नमेंट प्रमोट करना चाहती है, तो उस केस में गवर्नमेंट प्रोवाइड फाइनेंस, गवर्नमेंट प्रोवाइड सम स्कीम्स इन विच दे प्रोवाइड फाइनेंस असिस्टेंस टू एन एंटरप्रेन्योर्स। नेक्स्ट है मोस्ट एंटरप्रेन्योर्स स्टार्ट बिजनेस इन अट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज। ऐसा अट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज में बिजनेस स्टार्ट करते हैं मोस्ट एंटरप्रेन्योर्स। ये मिथ है लोगों के मन में कि अट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज से स्टार्ट करेंगे। यदि सभी ऐसा करेंगे तो न्यू इनोवेशन, न्यू वे ऑफ डूइंग बिजनेस तो पॉसिबल ही नहीं हो पाएंगे। तो ऐसा नहीं है, जो 70% एंटरप्रेन्योर्स है अप्रोव वो न्यू इंडस्ट्रीज में, न्यू फील्ड में अपना बिजनेस ट्राई करते हैं। तो ये बहुत सारी मिथ है जो एंटरप्रेन्योरशिप से रिलेटेड है, ये सिर्फ आपको रीड करनी है, कॉपी में नोट डाउन नहीं करना है आपको इससे रिलेटेड। इज इट क्लियर? तो स्टूडेंट अभी तक हम देखेंगे कि इस वीडियो में हमारा कॉमर्शियल फंक्शन हो गया था, कॉमर्शियल फंक्शन ऑफ एन एंटरप्रेन्योरशिप, देन आफ्टर नीड ऑफ एन एंटरप्रेन्योरशिप, एंड द नेक्स्ट वन इज मिथ ऑफ एन एंटरप्रेन्योरशिप। ये हमने यहाँ पे स्टडी किया है इस वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में हम एंटरप्रेन्योरशिप से रिलेटेड एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस के बारे में स्टडी करेंगे, और जो एंटरप्रेन्योरशिप प्रोसेस है उसके बारे में हम स्टडी करेंगे। तो स्टूडेंट दिस वीडियो हैज बीन कंप्लीटेड हियर, एंड द वर्क रिलेटेड टू दिस वीडियो इज प्रिपेयर योर नोट्स एंड लर्न द टॉपिक एंड इफ स्टूडेंट